are you? Good evening. So, कल हमारा जो टॉपिक था डिक्शनरी. So, उसका एक एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ. उसके बाद हमारा डिक्शनरी टॉपिक खत्म हो जाएगा. प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्लीज क्लिक ऑन बेल आइकन. So we'll just example is here ki write a program to store students information like admission number, roll number, name and marks in dictionary and display information on the basis of admission number. Okay, so we are just starting a program on this way. So first scholar number we are take a dictionary of empty. This is the empty dictionary. Okay, I equals to 1 we need, and is equals to integer, input a message, enter number of entries, now while loop is going on, I less than equals to n, admission, input, enter, admission number of a student. Now our next is number input. Name, enter the name of the student. Now next section, input integer, enter the section, enter the class and section. Now percentage should be float type. Input, enter percentage of a student. Okay, now a formula we can put name, section and percentage and B. So scholar is equals to ADM plus I equals to B.
color of admission equals to B. So I equals to I plus 1. Now list sch dot keys for loop I in L print n ADM number. Okay, now I now blank. Okay, then z equals to sch of I print name tape separator comma class tape separator comma percentage tape separator, then for loop j in z print j comma and equals to tape separator. Got it? So this is our program, example of a program. So just we try to execute. Error. Can't decode byte in position 0 minus 1 and that is the error. So we cannot write this manner. Enter first new line then enter. Okay, so execute enter number of entries 4, then enter number of a student, admission number of student. Suppose we enter number of student 100, name of the student Nishan, so admission number 100 de diya humne isko, section and class 11th A, 11th A, and percentage of student 98. Now enter again number of student, maine likh diya 200, name of the student Vijay, section 11th B, and percentage is 95. Now another 300, name of the students Ram, section 11 C, percentage 93 92, student number 400, Nam, Rishi, section 11th D, percentage 96. So you can see the output, because that is the output. So we can complete done this thing without any error, but only we'll have to write the type of code. Actual mein first empty dictionary, then I key value slice, then input the value, then while loop, input the admission number, then enter the name, then enter the class and section, then enter the percentage, then B email initialize kar diya, name, section and percentage, then scholar admission of B kar diya, I equals IQ plus aur key bata di. So key se hi mera data sara display hua hai according to dictionary.
ओके, सो आर यू गेटिंग माई पॉइंट? नाउ अवर नेक्स्ट टॉपिक इज वेरी इंटरेस्टिंग. लॉट ऑफ एग्जाम्पल इज यू कैन डू. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम जस्ट सेंड मी अ टेक्स्ट. आई विल डेफिनेटली सॉल्व योर प्रॉब्लम थ्रू मेल एंड एनीथिंग एल्स. सो नाउ अवर नेक्स्ट चैप्टर इज चैप्टर 7 फॉर 11 क्लास, एरर एंड एक्सेप्शन हैंडलिंग इन पाइथन. सो वी एग्जीक्यूट दिस कोड चैप्टर 7. फर्स्ट वन विल डिसाइड द थिंग्स कि क्या क्या होना चाहिए. तो सबसे पहले हम एरर्स का पढ़ेंगे. क्या पढ़ेंगे? सो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, व्हाट इज द एरर? एरर होती क्या है एक्चुअल में? जस्ट लाइक अ बग. एरर क्या है? एक तरह का बग. एरर जस्ट लाइक अ प्रोग्रामिंग बग. बग यानी एरर एक तरह का बग है, एरर है. सो किस तरह का है वो एरर, वो आपको बताएंगे इन पाइथन. थ्री काइंड्स ऑफ एरर्स. फर्स्ट वन सिंटैक्स एरर्स. सेकंड वन रन टाइम एरर्स. थर्ड वन एक्सेप्शन. सो दीज आर द बेसिक एरर्स इन पाइथन. सो आई जस्ट एक्सप्लेन फर्स्ट एरर. एरर नंबर वन सिंटैक्स एरर्स. तो सिंटैक्स एरर होता क्या है? अ सिंटैक्स एरर इज एन एरर इन द सिंटैक्स ऑफ अ सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स. सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स और टोकन्स दैट इज इंटेंडेड टू बी रिटन इन अ पैरामीटर पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. सो सिंटैक्स एरर इज द एरर व्हेन वी राइट अ सिंटैक्स रॉन्ग सिंटैक्स, दैट इज द सिंटैक्स एरर. सो वी जस्ट सी द एग्जांपल. सपोज आई राइट प्रिंट. आई राइट प्रिंट हेलो वर्ड. सो जस्ट वी कैन सी दैट आउट दिस इज द एरर बिकॉज वी मिस पैरेंथेसिस. सो वील हैव टू एड अ पैरेंथेसिस दैट इट वॉन्ट बी अपियर अ एरर. तो दिस इज द राइट मेथड. ओके, सो आई जस्ट गिव अ राइट मेथड प्रिंट हेलो वर्ल्ड वर्ल्ड. तो दिस इज द राइट मेथड. तो दैट इज द सिंटैक्स एरर व्हेन वी राइट द डिफरेंट मिसिंग द सिंटैक्स वैल्यू. ओके, नाउ अनदर एरर इज
and I just want to give another example you need, then you can see the error. Suppose I write print 4 plus 5, name print is not defined because all are case sensitive. Python is a case sensitive language, so we cannot write because print command is green when we write wrong print command, it is blank. So are you getting syntax error? So our next error is runtime error. A runtime error is occurs after Python interpret the code you write and the computer begins execute it. यानी कि जब आप एक प्रोग्राम में कोड लिखते हो और पाइथन का इंटरप्रेटर उसे इंटरप्रेट करता है जो कोड आपने लिखा है, तब कंप्यूटर के द्वारा कोई एरर वो एग्जीक्यूशन होता है, तब कोई एरर आती है तो वो क्या कहलाती है? रनटाइम एरर. सो वी कैन सी द एग्जांपल ऑफ एग्जांपल कैसे देखेंगे. सपोज आई राइट 10 × 1/0, सो दिस इज द रॉन्ग एग्जीक्यूशन सिंटैक्स. What the division by zero? It is not possible, so we cannot give. And then multiply. So this is the error. So we cannot write. Okay. So Python ki kuch errors hai, runtime errors, jo aapko easily bataogi. Now our next topic is what is exception. So exception को जानने के लिए यहाँ पर एक बहुत अच्छा सा question बन जाता है कि what is exception. तो हम answer में देंगे यानी कि एवरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दैट वी वर्क विद हैज सम मैकेनिज्म टू हैंडल एरर दैट occurs during program execution when errors occurs. Python also provide a complete mechanism handling it and error is termed as an exception. So क्या होता है कि हर programming language में कुछ न कुछ mechanism होता है हैंडल करना एरर को. तो ड्यूरिंग द प्रोग्राम एग्जीक्यूशन जब कुछ एरर्स ऑकर होती है
तो उसमें कुछ एक्सेप्शन हैंडलिंग होती है जो ऑटोमेटिकली उसको एग्जीक्यूट कर देता है, उस एरर को पोज कर देता है। सो अब कुछ टर्म्स पढ़ेंगे हम, टर्म्स ऑफ एक्सेप्शन हैंडलिंग। सो हमारी फर्स्ट टर्म जो होगी, हमारी फर्स्ट टर्म है एक्सेप्शन। एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है? यानी कि एन एक्सेप्शन इज एरर दैट ओकर ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ अ प्रोग्राम। तो एक्सेप्शन क्या है? एरर दैट ऑकर्स ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ अ प्रोग्राम। इफ एक्सेप्शन इज नॉट कॉट, द प्रोग्राम इज टर्मिनेटेड। इन पाइथन व्हेन एन एरर ऑकर्स एन एक्सेप्शन इज रेज इन एक मिनट टर्मिनेटेड टर्मिनेटेड के बाद एक्सेप्शन होगी। एक्सेप्शन आर ट्रिगर्ड ऑटोमेटिकली ऑन एरर्स एंड दे कैन बी ट्रिगर्ड एंड इंटरप्रेटेड बाय योर कोड। सो एक्सेप्शन में क्या होता है, जब एग्जीक्यूशन के टाइम जब एरर आती है तो एक्सेप्शन वहां कोड नहीं होता है, अगर एक्शन पकड़ा नहीं गया तो प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाता है। लेकिन अगर एक्सेप्शन आ गया और तो पाइथन क्या करेगा, उसका जो इंटरप्रेटर है वो ऑटोमेटिकली एक ट्रिगर फायर कर देगा और आपके कोड को एग्जीक्यूट कर देगा बिना एरर के। दिस इज द एक्सेप्शन हैंडलिंग। अब सेकंड पॉइंट जो हमारा आता है वो आता है एक्सेप्शन हैंडलिंग। यानी एक्सेप्शन हैंडलिंग होती क्या है? सिंपल है, पाइथन प्रोवाइड अस अ वे टू एग्जीक्यूशन सो दैट द स्क्रिप्ट डज नॉट टर्मिनेट। सो दैट द स्क्रिप्ट डज नॉट टर्मिनेटेड बट एग्जीक्यूट सम स्पेसिफाइड कोड व्हेन एन एक्सेप्शन ऑकर्स। दिस कंसेप्ट इज कॉल्ड एक्सेप्शन हैंडलिंग। सो क्या होता है मित्रों, जब पाइथन प्रोवाइड कर देता है, पाइथन प्रोवाइड अस एग्जीक्यूशन के लिए जो स्क्रिप्ट अगर उस टर्मिनेट नहीं करती है बट कुछ पार्ट एग्जीक्यूट हो जाता है और एक्रोनर, तो ये कंसेप्ट क्या कहलाता है? एक्सेप्शन हैंडलिंग। यानी कि एरर होने के बावजूद भी कुछ पार्ट एग्जीक्यूशन में आ रहा है, आउटपुट पूरा नहीं आ रहा, तो दिस इज द एक्सेप्शन हैंडलिंग। नाउ अनादर इज द ट्रेस बैक। ट्रेस बेस हैंडलिंग कमांड विल स्टडी। सो लेंथी एरर मैसेज, यानी कि द लेंथी एरर मैसेज दैट इज शोन व्हेन एन एक्सेप्शन
occurs during the program run is called ट्रेसबैक। यानी कि क्या होता है कि जब हमारा प्रोग्राम लेंदी है, द लेंदी एरर मैसेज शो करता है एक्सेप्शन ऑकर, लेकिन प्रोग्राम क्या करता है, रन हो जाता है, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है, ट्रेसबैक। क्या कहलाती है, ट्रेसबैक। तो उसमें एक्सेप्शन रेज होता है, डिवीजन बाय जीरो एरर्स आती है, लेकिन ट्रेसबैक कर जाता है। सो आवर नेक्स्ट इज ट्राई ब्लॉक। ट्राई ब्लॉक, तो व्हाट इज द यूज ऑफ ट्राई ब्लॉक। ट्राई ब्लॉक constitutes a set of code that might have an exception thrown in it. Within the try statement causes an error execution of the code will stop and jump to the except statement। तो मित्रों ट्राई ब्लॉक क्या करता है, जब एक एरर ओकर होती है तो उसे थ्रोन फेंक देता है ट्राई कोज में जो स्टेटमेंट आती है उसको, और क्या करता है एरर को वहां से जंप कराकर जो एग्जीक्यूशन प्रोग्राम सही है उसके पार वो जंप करा देता है, यानी कि उस एरर को लॉक कर देता है। दिस इज ट्राई ब्लॉक। अनदर ब्लॉक इज बिकॉज ये बहुत समझना बहुत जरूरी है, इस चैप्टर से भी कम 5 to 6 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं 12th सीबीएसई के। ओके, एक्सेप्ट ब्लॉक और कैच ब्लॉक, यानी कि हम बात करेंगे एक्सेप्ट ब्लॉक या कैच ब्लॉक की। सो व्हेन एवर सम एरर और एक्सेप्शन इज टू बी हैंडेड, इट इज डन यूजिंग द एक्सेप्ट ब्लॉक विच स्टैंड्स फॉर एक्सेप्शन। यानी कि जैसे ही कोई एरर आती है तो एक्सेप्शन क्या करता है, हैंडेड करता है किसको, एक्सेप्ट ब्लॉक को, जो कि एक्सेप्शन में होता है। सो मित्रों आज का टॉपिक थोड़ा लंबा हो जाएगा, अभी इसके 2 या 4 पैरामीटर्स और हैं। ये पूरा एक थ्योरेटिकल चैप्टर है जिसके बारे में मैं अच्छे से डीप में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस यहाँ से उठ के आते हैं। सो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू, हैव अ नाइस डे। मैं नहीं बोलूंगा तो कैसे काम चलेगा। ओके, सो इसके बाद एक और ब्लॉक आ जाता है, यानी कि आज बेसिक चीजें तो थोड़ी खत्म कर ही लें। थ्रो और रेज ब्लॉक, यानी कि रोकना और फेंकने वाला ब्लॉक, क्या काम करता है, थ्रो throw is an action in response to a
रेस्पॉन्स टू एन एक्सेप्शन व्हेन प्रोग्राम ऑन एग्जीक्यूशन एनकाउंटर्स एन एबनॉर्मल कंडीशंस। एन ऑब्जेक्ट ऑफ दिस एक्सेप्शन इज क्रिएटेड एंड थ्रोन और रेज्ड टू द कोड रेस्पॉन्सिबल टू कैच इट। यानी कि थ्रो और रेज ब्लॉक क्या करता है कि जैसे ही एक्शन में थ्रो क्या करता है, एक्शन इन रेस्पॉन्स एग्जीक्यूशन एक्सेप्शन, जैसे ही रेस्पॉन्स देता है तो प्रोग्राम जब एग्जीक्यूट होता है, यानी जैसे ही प्रोग्राम एग्जीक्यूट हुआ तो एनकाउंटर होगा और एबनॉर्मल कंडीशन को डिटेक्ट करेगा, तो उस केस में ऑब्जेक्ट में एक्सेप्शन एक क्रिएट होगा जो सीधा क्या करेगा, थ्रो कर देगा किसको, कोड को जो कि रेस्पॉन्सिबल ब्लॉक है उसके पास। ठीक है, अब जो है लास्ट टॉपिक है इसका आज का जो है, इसके बाद बहुत सारी थ्योरी है, अभी तो एक्सेप्शन पढ़ रहे हैं, फिर इसके बाद स्टैंडर्ड एक्सेप्शन एंड देयर हैंडलिंग, देन उसके बाद बहुत सारी थ्योरी है जो कि बहुत ही किफ़ायती है, क्योंकि अगर आपको एक बहुत अच्छा पाइथन प्रोग्रामर बनना है तो आपको ये चीज़ें अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि यही वो एरर चीज़ें हैं जो आपको एक अपने प्रोग्राम में एरर्स कैसे निकालनी है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं ये जो बताता है आपको। सो आज का एक लास्ट टॉपिक हम बता देते हैं, अनहैंडल्ड अनकॉट एक्सेप्शन, ऐसा एक्सेप्शन जो कि विच लीड्स टू एबनॉर्मल टर्मिनेशंस ऑफ अ प्रोग्राम ड्यू टू नॉन एग्जीक्यूशन ऑफ एन थ्रोन इज टर्म्ड अनहैंडल्ड और अनकॉट एक्सेप्शन। दिस इज द रिजल्ट ऑफ एन एक्सेप्शन विच वॉज थ्रोन और रेज बट नेवर कॉट। सो मित्रों, अनहैंडल एक्सेप्शन होता क्या है, अनहैंडल या अनकॉट एक्सेप्शन क्या करता है कि लीड करता है एबनॉर्मल जब टर्मिनेशन होता है प्रोग्राम का, तो जो ड्यू टू नॉन एग्जीक्यूशन होता है तो उसमें थ्रो कर देता है किसको, अनहैंडल अनकॉट एक्सेप्शन को। तो दिस इज द रिजल्ट ऑफ एन एक्सेप्शन विच थ्रो वाज रेज बट नेवर कॉट, थ्रो ने फेंक तो दिया लेकिन उसे पकड़ा नहीं है। ये काम कौन करता है, अनहैंडल एंड अनकॉट एक्सेप्शन। सो टुमारो विल स्टार्ट स्टैंडर्ड एक्सेप्शंस एंड देयर हैंडलिंग, यानी कि ये सारी चीजें हैं जिसको नेक्स्ट में हमें क्या करना है, हैंडलिंग वाले भी बताने हैं। तो प्लीज शेयर लाइक सब्सक्राइब माय चैनल एंड बेल आइकन जरूर दबाइए। गुड नाइट, हैव अ नाइस।